हेलो गाइस, वेलकम बैक टू व्हाट आई ईट इन अ डे। आज मैंने सुबह सुबह नाश्ते में बनाया था ये मैगी। ऐसा फ्राइड मैगी किसको पसंद है बिना ग्रेवी वाला, प्लीज़ कमेंट करके बताना। इसे मैंने खाया, भाई साहब बहुत ही ज़्यादा यम लग रहा था बहुत। और उसके बाद फिर मैंने थोड़ा सा बनाया रील्स से, और घर पे थी ना तो थोड़ा सा ये कर लिया। उसके बाद फिर शाम को मैं, ठंडी आ गई ना, तो गर्मा गर्म बना रही थी पकौड़ी। उफ़ कितना तीखा, देखिए एकदम तीखी वाली चटनी के साथ। और तो और ठंडी का यही चीज़ तो बहुत अच्छा लगता है, गर्मा गर्म मोमोज विथ रेती की चटनी।